प्लीज ये मुझे ना मिला हो। थैंक गॉड मैं बच गई। हाय जी, आप तो सेफ तो है ना? हाँ मैं सेफ हूँ, और तू? थैंक गॉड। हाँ मैं भी ठीक हूँ। लेकिन राहुल नहीं, उसे मार्क मिल चुका है, उसे वो सुबह लेते गए। मुझे उसकी फैमिली के लिए बहुत डर लग रहा है यार। हमें तो सब थैंकफुल होना चाहिए कि हम बच गए। चलो क्लास में चलते हैं। प्रगति तूने न्यूज़ सुनी क्या? कौन सी न्यूज़? गवर्नमेंट फिर से मार्क्स दे रही है। मुझे बहुत डर लग रहा है इस बार, अगर कुछ हो गया तो। डोंट वरी, हम दोनों सेफ रहेंगे, ओके? यस, मैं फिर से सेफ हूँ। हाय, क्या हुआ? मुझे मार्क मिल गया प्रगति। आई एम सो सॉरी यार, मैं उसे अकेले मरने के लिए नहीं छोड़ सकती हूँ।